अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। माय नेम इज अख्तर। आज का व्लॉग किस इतना को मज़े का होने वाला है। मौसम तो चेक करें आप, अल्लाह ताला ने बारिश की है और इतना प्यारा मौसम है ना, और ऊपर से पता झूले ले कितना प्यारा मौसम है। ये है पिंक, एक वो पिंक बग है, ये खुली हुई है तो बंद है, खुली थी। मैंने कहा व्लॉग कर लेते हैं छोटू सा। इतना खूब प्यारा मौसम है ना, बहुत इतनी ठंड लग रही है। एसी से भी प्यारी हवा है, एसी से भी। तो गाइस एक दफा करती हूँ व्लॉग को बंद। जब मैं झूला कर लूंगी तेज तब मैं व्लॉग को चलाऊंगी। तब तक आयशा भी आ जाएगी। तो गाइस आयशा आ चुकी है, मैं दिखाती हूँ, रुके चीज। हाँ, आज का मौसम कितना खूब प्यारा है। अच्छा ये देख,